नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम लवकुश और स्वागत करता है आप सभी का टेक्निकल लवकुश इस चैनल पे। आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ एक अमेजिंग ट्रिक के बारे में जिसे आप लोग नहीं जानते होंगे, और जानते भी होंगे फिर वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए, आज का वीडियो में मैं बताने वाला आप लोग को कि अपना नाम का रिंगटोन आप लोग कैसे बना सकते हैं। अपना नाम का रिंगटोन, अपने नाम का रिंगटोन आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से, आप विश्वास नहीं कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते बिना किसी देरी के। सिंपली आपको डिस्प्ले पर लेकर चलता हूँ। तो आपको इसके लिए सिंपली प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको लिखना पड़ेगा माय नेम रिंगटोन मेकर। इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है तो मैं इसे कट कर देता हूँ और सीधे डिस्प्ले पर लेकर आता हूँ। आपको डिस्प्ले पर आने के बाद ऐप्स को ओपन करते हैं। ऐप्स को ओपन करते हैं, देखिए ऐप्स को ओपन करते हैं। रुकिए 1 मिनट, ऐप्स ओपन हो गया। MP3 कट भी कर सकते हैं और यहाँ पर माय नेम रिंगटोन कर सकते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ लिख कर दिखाता हूँ, क्रिएट रिकॉर्ड, क्रिएट रिंगटोन। अपना नाम जो भी लिखिए, लवकुश राज लिख दिए। लवकुश राज, देखें लवकुश ना, राज। यहाँ सब सेव भी कर सकते हैं, कुछ भी दे दीजिए। सेव हो गया रिंगटोन। बस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।